छींक का आना बेहतरीन अमल है इसकी वजह से कि आपकी जो नाक से जो जरासीम पेट के जा रहे होते हैं हमारे जिस्म में, ये छींक की वजह से वो जरासीम, वो बैक्टीरिया, वो मादे जो हमारी सेहत के लिए अच्छे नहीं है, वो सारे बाहर निकल जाते हैं। छींक की वजह वक़्त जो हमारे अंदर जो निज़ाम में तनफ़्फ़ुस में जो हवा का प्रेशर बन रहा होता है, ये 24 गुना ज़्यादा होता है। अब जो लोग छींक को रोकने की कोशिश करते हैं, माहिरीन का ख़्याल है कि ये इंतहाई ख़तरनाक हो सकता है। छींक का प्रेशर जो इस टाइम हवा का जो प्रेशर बन रहा होता है छींक के वक़्त, उस टाइम पे अगर छींक को रोका जाए, तो ये कान में अगर ट्रांसफ़र हो जाए, ये प्रेशर कान के पर्दे फट सकते हैं, कुव्वत समात मुतासर हो सकती है और अगर बहुत ज़्यादा डैमेज हो, तो सर्जरी की ज़रूरत पड़ सकती है। ये प्रेशर इतना ज़्यादा होता है कि इसको रोकने की वजह से जो आँखों में, नाक में और कान में बारीक-बारीक खून की नालियाँ होती हैं, वो फट सकती हैं, यहाँ पे खून जमा हो सकता है। दिमाग में खून की नालियाँ फट सकती हैं, दिमाग में खून जमा हो सकता है।